जलनीति नाक और साइनस में जमा पुराने से पुराने कफ को बाहर निकालता है, पूरे ब्लॉकेज को खोल देता है। ये ऑक्सीजन की सप्लाई होने से अस्थमा, माइग्रेन, साइनस, कोल्ड और कफ, डस्ट एलर्जी से जो फ्रिक्वेंट स्नीजिंग होती है उन सभी में रिलीफ देता है। कई बार हम देखते हैं कि एक नाक बंद रहती है और एक ही नासिका से आपकी सांस चल रही है। ये ईड़ा और पिंगला दोनों नाड़ियों को बैलेंस करता है, जिससे स्ट्रेस और एंजाइटी कम होती है, मेंटल फ्रेशनेस बढ़ती है और नींद भी अच्छी आती है। जलनीति कैसे करते हैं आइए जानते हैं इस वीडियो में। इस तरह का मग लेंगे जलनीति के लिए और इसको बहुत अच्छे से क्लीन कर लेंगे। गुनगुना पानी लेंगे और इतना सा सॉल्ट डालना है। और ये है गाय का शुद्ध घी। एक फिंगर से इस तरह से करेंगे, गर्दन को थोड़ा टिल्ट करते हुए मुंह को खोल के रखेंगे। जब आपने जलनीति कर ली तो कई बार क्या होता है कि हम कंटिन्यूअस करते हैं तो ड्राइनेस आ जाती है, तो आपको लुब्रिकेट करना है। उसके लिए आपको इसको गुनगुना करके इसमें डालना है और अपनी नासिका में डालना है। ज्यादा सर्दी जुकाम हो रही है, नाक बंद हो रही है, तो इसको 3-4 दिन लगातार सुबह शाम खाली पेट करें। और नॉर्मली भी वीक में कम से कम एक बार कर लें, स्पेशली विंटर्स में। और इस षटकर्म की क्रिया के साथ अगर आप कपालभाति और अनुलोम विलोम प्राणायाम का अभ्यास करेंगे तो सर्दी जुकाम, साइनस, माइग्रेन और अस्थमा जैसी प्रॉब्लम्स कभी नहीं होगी।